बिल्कुल शरीर को ढीला छोड़ देना, लूज छोड़ना है, लूज। एक गहरी सांस लो, धीरे धीरे छोड़ो, छोड़ो, लूज बिल्कुल छोड़ना है। बस बिल्कुल उसी तरीके से लूज, टाइट नहीं करना है, बिल्कुल नहीं। एक गहरी सांस लो, बस स्लोली स्लोली छोड़ना है, लूज लूज लूज, रिलैक्स। अब एक गहरी सांस लो, छोड़ो, लूज, लोड छोड़ना है, इसको ढीला छोड़ो बिल्कुल। लोड छोड़ना है, सीधे इधर करवट लो, करवट, टर्न में साइड, और पास में हो, पास में हो। ये हाथ यहाँ पे रखो, इसको बैंड करो, पैर को, इसको स्ट्रेट रखना है, इसको सीधा रखना, पैर को सीधा रखना है, पकड़ के रखना, लेट जाओ ऐसे, हाँ बिल्कुल। अगर गहरी सांस लो, धीरे धीरे छोड़ना, बिल्कुल ढीला छोड़ दो, लूज छोड़ दो बॉडी को। उस तरफ, इस तरफ मोड़ो, इसको सीधे करना, पैर को सीधे, बस लूज करना बॉडी को। एक गहरी सांस लो, छोड़ो, ढीला छोड़ो बॉडी को। पैर सीधा करो, लूज लूज, लूज लूज, गर्दन इसको सीधा रखो, लूज रखना, बिल्कुल लूज, गहरी सांस लो, छोड़ो, ढीला, लूज, ढीला छोड़ो,
चलो हो गया।